कभी भी, मैं कभी भी जो भी जिंदगी में काम किया है, मैं कभी ये नहीं सोचता कि मैं हारूंगा, क्योंकि ये जब आप हारने का सोचते हैं ना तो आप जीत ही नहीं सकते। मैं जब भी कोई फैसला करता हूं तो वो फिर होता है एंड तक। तो मेरी जिंदगी में तो हार है ही नहीं, यानी हार मानना है ही नहीं।